मेरी तरफ से मेरे तमाम दोस्त, बहन, भाई, बुजुर्ग, खवातीन सबको चाचे फौजी की तरफ से सलाम। देखो, मुझे बहुत खांसी हो गई और मैं ये सिरपा पी पी के ये तंग हो गया हूं इन सिरपों से। आज मैं खांसी के लिए एक बहुत अच्छा और आला आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा। है देखो, खांसी है, गली में जा रहे हैं तो उसको खांसी है तो लोग गुजरते हैं, देखते हैं इसको किरोना तो नहीं है। देखो, कोई किरोना नहीं है। खांसी का इलाज आज चाचा वो बताएगा जो सस्ता और आला, और क्या ही बात है। देखो, आज मैं आपको दिखाऊंगा। आपको, मुझे पता है कि आपको खांसी होती है, आप रात को सोते हैं, आप सो नहीं पाते, आपको इतनी खांसी होती है, आप सुबह उठते हैं आपको खांसी होती है। और इंशाअल्लाह ताला जो मैं चीज़ बताऊंगा और समझाऊंगा और खा के बताऊंगा, आप वो करेंगे तो खांसी का खात्मा। आपको कोई नहीं कहेगा कि किरोना आया वाला जी, इसको खांसी है। कोई किरोना नहीं है। हम किरोना से नहीं डरते, अल्लाह से डरते हैं। देखो, खांसी का खात्मा मैं आपको आज वो चीज़ दिखा रहे हूँ और दिखाऊंगा और समझाऊंगा। देखो, 24 घंटे ये हमारी जेब में रहती है। तो यूँ ही मेरे को खांसी हो तो मैं ये इस्तेमाल करता हूँ। मुझे पता है सब लोगों को काफ़ी खांसी होएगी, आप भी ये इलाज करेंगे तो खांसी का खात्मा, ये चीज़ जो है ये मेरे पास है, ये जड़ों से उखाड़ फेंकेगी खांसी को। पुरानी तो पुरानी खांसी, खुश्क खांसी जो रात को सोने नहीं देती खांसी, ये चीज़ है। ये देखो, इसका क्या नाम है? इसका नाम है मोटी इलायची। आप ये देख सकते हैं, ये मोटी इलायची में बीज होता है। ये बीज निकाले, ये मैं जेब में डाल रहा हूँ, आपको ये दिखा रहा हूँ। ये देखो, इसमें बीज होता है। ये देख सकते हैं आप, ये कुदरती तौर पे ये जैसे इलायची है ऐसे ही बीज है। ये आपको नजर आ रहा होगा बीज है, ये देख सकते हैं। और ये देखो, ये बीज है, ये इतना कीमती और आला और सस्ता और हर घर में दस्तयाब। ये मेरी बात याद रखना मेरे भाई बहनों दोस्तों, ये है बीज। आप यहाँ भी चीज़ कोई नुस्खा गोली वगैरह खाते हैं तो ये सज्जे हाथ से लो। ये आप देख सकते हैं, ये मुंह में डाल गया, इसको थोड़ा थोड़ा चबाएं और चबाने से बाद अगर आपको कड़वी लगती है, मुझे तो कड़वी नहीं लग रही, अगर आपको कड़वी लगती है तो आप थोड़ा सा निसरी मुंह में डाल लें और इसको आस्ते आस्ते 4-5 मिनट इसको चबाएं। चबावन से बाद इसको अंदर कर लें और इंशाअल्लाह ताला खांसी का खात्मा। और ये आपको टोटका कोई हकीम डॉक्टर छोटा सा टोटका नहीं बताएगा, ये चाचे का काम है बताना। ये देखो, मोटी इलायची है, कितने लोगों को खांसी है। ये आप करके देखें और इंशाअल्लाह ताला खांसी का खात्मा। और मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। देखता हूँ कि ये कौन कौन देखता है, ये कौन कौन करता है इलायची का टोटका मेरा। और इंशाअल्लाह ताला आगे नए टोटके के साथ आला और सस्ता, बिल्कुल सस्ता टोटका ले आता हूँ।